हाय फ्रेंड, मैं आपको बताने वाला हूँ आईटेल विजन 1 रिंगर प्रॉब्लम। अगर आपकी सेट पे लाइन ओपन है तो आप इस ट्रिक के माध्यम से जम्पर कर सकते हैं रिंगर सेक्शन का। ये रिंगर सेक्शन है फ्रेंड, और ये रिंगर ही सेक्शन है फ्रेंड, और ये रिंगर का माइनस है और ये रिंगर का प्लस है फ्रेंड, जिस पे आप जम्पर कर सकते हो। रिंगर का ये पावर ऐसी है फ्रेंड, और ये हमारा रिंगर सेक्शन है और रिंगर का माइनस और प्लस जिस पे आप जंपर कर सकते हो। और ये रिंगर ऐसी है और ये पावर है, हमारे पे पावर की प्रॉब्लम है। ये आपको सिर्फ जंपर के लिए बता रहा हूँ फ्रेंड कि आपको जंपर मारने में आसानी होगी रिंगर सेक्शन।